गेमिंग पीसी बिल्ड करना है लेकिन बजट हमारा 15,000 तक ही है, तो 15,000 के अंदर ऐसा कौन सा गेमिंग पीसी बिल्ड हो सकता है जिस पर आप गेमिंग भी कर सकें और वीडियो एडिटिंग भी कर सकें। तो 15,000 के अंदर हम लोग बेस्ट गेमिंग पीसी बिल्ड करेंगे जिसके अंदर डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड भी हम लोग लगाएंगे ताकि अच्छे लेवल से हम लोग वीडियो एडिटिंग भी कर सके, रेंडर भी कर सके, साथ में गेमिंग भी कर सके। तो 15,000 के अंदर बेस्ट गेमिंग पीसी और बेस्ट क्या हो सकता है वीडियो एडिटिंग के लिए, उस पर हम लोग बात करेंगे, उसके कंपोनेंट्स की बात करेंगे। ये गाइड होने वाला है। अगर प्रैक्टिकल वीडियो देखना है तो बाबा टेक रिव्यू चैनल पर जाइए, ये सेम प्रोसेस पर हम लोगों ने पूरी टेस्टिंग दे रखा है, आप देख सकते हैं। लेकिन इस वीडियो से आपको ये पता लगेगा कि आप अपने बजट के हिसाब से आप बजट को कम ज्यादा भी कर सकते हैं और कई सारे कंपोनेंट्स को भी हम लोग डिस्कस करेंगे जो अपने अकॉर्डिंग आप सेट कर पाएंगे। पूरा नॉलेज होगा जिससे आप अपने बजट के अकॉर्डिंग थोड़ा पैसा ऊपर नीचे करके एक बेहतर पीसी बना सकते हैं। इसलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी होने वाली है। समझ लीजिए वीडियो अंत तक देखिए। प्रैक्टिकल देखना है, परफॉर्मेंस देखना है तो बाबा टेक रिव्यू चैनल पर जाइए, जाकर के सर्च कीजिए, वहां पर वीडियो हम लोगों ने दे रखा है। और इसी प्रकार की तमाम वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। पहली बार चैनल पर है तो वीडियो को लाइक भी करते रहें। आइए दोस्तों चलते हैं अपने टॉपिक पर, कंपोनेंट्स की बात करते हैं, क्योंकि हमारा बजट कम है 15,000 तक है। तो इस बजट के अंदर जो जीपीयू और ग्राफिक कार्ड हम लोग पेयरिंग कर रहे हैं उसके लिए जो प्रोसेसर आएगा i5 का 4th जनरेशन आप सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर 1,000-1,500 रुपए और बढ़ा सकते हैं तो i7 का 4th जनरेशन सिलेक्ट कर सकते हैं। बाकी सारे कंपोनेंट्स एग्जैक्टली वही रहने हैं जिसकी हम लोगों ने बात करनी है। तो अगर i5 का 4th जनरेशन लेते हैं तो ये करीब 1,500 से 2,000 के बीच में आएगा। i7 का 4th जनरेशन लेते हैं तो ये 3,500 से 4,000 के बीच में आएगा। बजट आपके ऊपर डिपेंड करता है। जो 15,000 का बजट है उसके अंदर i5 का 4th जनरेशन हम लोगों ने लिया हुआ है। थोड़ा बजट बढ़ा सकते हैं तो i7 ले सकते हैं और जबरदस्त मजा आने वाला है। बाकी मदरबोर्ड की बात करें तो H81 मदरबोर्ड लगेगा, जिसके अंदर कंसिस्टेंट का H81 आप ले सकते हैं, 1,500 से 1,700 रुपए के बीच में आ जाएगा। EVM का H81 ले सकते हैं, जेब्रोनिक्स का H81 ले सकते हैं, मैंने लिंक दे रखा है। ये तीनों ही एक ही जैसे हैं, जिसका बजट कम हो वो आप ले सकते हैं। CPU कूलर आपको लेना होगा, क्योंकि ये जो 4th जनरेशन CPU है ये सिर्फ CPU ही आता है, क्योंकि ये रियूज्ड आता है, नया मिलेगा नहीं, और रियूज्ड के साथ में कूलर नहीं आता। कूलर आपको लेना होगा जो 200-250 रुपए का आपको मिल जाता है, मैंने लिंक दे रखा है। रैम की बात करें तो DDR3 यहां पर लगने वाला है। 8 GB कम से कम आपको यूज करना है। 8 GB यूज करते हैं तो 4-4 GB का यूज कीजिए। जल्द ही अपग्रेड करना है तो 8 GB का एक यूज कर लीजिए और आगे चल करके 2-3 महीने में आप जो है एक और 8 GB ले लेंगे तो 16 GB पे और भी बेहतरीन ढंग से मजा आएगा। लेकिन 8 GB कम से कम आपको जरूर यूज करना है। 2 स्टिक यूज करेंगे तो दोनों ही जब चैनल यूज होते हैं तो परफॉर्मेंस जस्ट लगभग डबल हो जाता है, जबरदस्त मजा आता है। रैम DDR3 का कंसिस्टेंट यूज कर सकते हैं 4 GB का, EVM का यूज कर सकते हैं, सिंक्रोनिक्स से यूज कर सकते हैं। कंसिस्टेंट का लेते हैं, EVM का लेते हैं तो ये करीब 350 रुपए के आसपास में एक आ जाते हैं। 350-400 रुपए में 4 GB का, 700 रुपए में दोनों ही हो जाते हैं। 8 GB अगर आप लेना है तो 8 GB करीब 700-800 में आ जाते हैं। मैंने लिंक दे रखा है, जो सस्ते में मिल जाए वो आप बाय कर सकते हैं। इसके बाद डायरेक्ट SSD जो है मदरबोर्ड पे लगने वाला है, और SSD 256 GB कम से कम यूज कीजिए, बजट कम है हमारा। तो EVM वगैरह का, कंसिस्टेंट का, जेब्रोनिक्स का, जियोनिक्स का ले सकते हैं, जो कि मैंने लिंक दे रखा है। ये 1,500 से 1,800 रुपए के बीच में आ जाता है। जो भी सस्ता हो वो आप ले लीजिए, क्योंकि ये सारे ही एक जैसे हैं। 500 GB यूज करना होगा अगर पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, थोड़ा सा अच्छा पीसी, स्टोरेज वगैरह अपग्रेड करना ना पड़े तो आप 500 GB लगा सकते हैं, जो कि 3,000 से 3,500 रुपए आपको खर्च करना पड़ेगा। बाकी ग्राफिक कार्ड ज्यादा जरूरी है, तभी जाकर के बेहतरीन परफॉर्मेंस आप ले पाएंगे। इसके साथ में जो पेयरिंग बनता है वो GTX 1050 Ti ग्राफिक कार्ड का बहुत ही बेहतरीन जो है बनता है पेयरिंग, और इसके साथ में i7 4th जनरेशन, i5 4th जनरेशन के साथ में GTX 1050 Ti का परफॉर्मेंस बहुत कमाल आता है। आप जाकर के बाबा टेक रिव्यू चैनल पर चेक कर सकते हैं, हम लोगों ने दिखाया हुआ है। कई सारा मैं लिंक दे रहा हूं, रियूज्ड में जो है आप ट्राई करें। अगर 6-7 हजार में मिल जाता है तो ये बहुत अच्छा ग्राफिक कार्ड है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस निकाल करके देगा। कई बार जो है आपको जेब्रोनिक्स वगैरह का 7 से 8 हजार में नया मिल जाता है, रियूज्ड 5 से 7 हजार के अंदर मिल जाता है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस निकाल करके देता है। तो आप इसको खरीद सकते हैं रियूज्ड के अंदर। पावर सप्लाई की बात करें तो कम से कम 450 वाट की पावर सप्लाई इसके साथ में यूज करें, या फिर 500 वाट की पावर सप्लाई आप यूज कर सकते हैं। डायरेक्टली 8 पिन का जो कनेक्टर होता है वो इसके अंदर 500 वाट में मिल जाता है। 500 वाट का पावर सप्लाई यूज करते हैं तो 1,000-1,200 रुपए, 700-800 रुपए में मिल जाएगा। मैं बेस्ट लिंक दे दूंगा, वहां से आप देख सकते हैं। जिसका प्राइस कम हो वो आप बाय कर सकते हैं। बाकी कैबिनेट की बात करें तो इसके अंदर हम लोगों ने 1,000 रुपए का कैबिनेट लिया हुआ, जो कि फ्रंटेक की तरफ से आता है। और भी कई सारा कैबिनेट का मैं लिंक दे रहा हूं, अलग अलग ब्रांड का, जो आपको पसंद आता है आपके बजट में उसको आप खरीद सकते हैं।
हैं। थोड़ा प्राइस ऊपर नीचे करके अपने पसंद के अकॉर्डिंग जो है आप बजट बना सकते हैं, लेकिन 15,000 के अंदर ये बन जाएगा अगर सारी चीजें हमारे अकॉर्डिंग लोअर जनरेशन का यूज करते हैं। सारी चीजें 8 GB के साथ में पीसी बिल्ड करते हैं, 256 GB के साथ में बिल्ड करते हैं, तो इस ग्राफिक कार्ड के साथ में 15,000 के अंदर ये बिल्ड हो जाएगा और एक बेहतरीन जो है गेमिंग पीसी बनेगा, जिसपे आप वीडियो एडिटिंग और साथ में ग्राफिक डिजाइनिंग हाई से हाई और उसके अलावा गेमिंग्स भी कर सकते हैं। किस लेवल से कर सकते हैं बाबा टेक रिव्यू चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। तो दोस्तों ये था गाइड 15,000 के अंदर गेमिंग पीसी बिल्ड का। आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की तमाम वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि इस तरह की तमाम वीडियोस मैं लेकर के आता रहता हूं। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और अच्छी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।